जल्दी से इन सभी बच्चों को मैं पिंजरे में बंद कर देता हूँ। ओए जोकर, ये ले अपना बेटा और मुझे मेरा पोता वापस कर दे। ठीक है, ये लो अपना पोता। ओए जोकर, ये लो अपनी बेटी और मुझे मेरा बेटा वापस कर दो। ठीक है, ये लो अपना बेटा। ओए जोकर, ये ले अपना बेटा और मुझे मेरा पोता वापस कर दे। ठीक है, ये लो अपना पोता। आप लोगों को अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।